Hello, welcome students. Today we are going to start the 8th chapter of 10th ICSE. Okay, 10th ICSE chapter number 8, the circulatory system. So we have completed 7 chapters till now. So today we are going to start with 8th chapter, circulatory system. Circulation in general terms means now we have heard about the term circular. Okay, circular means to move round or to rotate the circular, to rotate the document from one position to another. That is to move something from one place to another and to rotate it or to move it from one place to another in some new place, another new place is called as circulation. So the circulatory system basically means circulation of the substances throughout the body from a single part to different parts of the body according to the needs of the body. Okay, that is called as circulatory system. And you might all be aware till now that in circulatory system we study about blood, the components of the blood. Okay, the major organ that we study in this system or in general that we are going to study in this chapter is heart. So we all know that heart has the ability to pump the blood. So blood is circulated throughout the body, that is blood is moved throughout the body by the heart. So that is the general scenario that we are going to see in this chapter, that the whole circulatory system. Okay, now what is a system? Basically, system is when different types of organs come together. Okay, and they function togetherly, it is called as circulatory. It is called a system, and if they do the work of, or if they are doing the work of circulation, then it is called a circulatory system. In this chapter, we are going to see different organs like heart, lungs, kidney, liver, etc. But the major emphasis would be on the organ that is heart. So we would come to the organ heart, but before that, it is very important to answer a few questions or to solve a few or to clear few concepts before we jump onto the our main concept, that is heart. So before that, we are going to see a few concepts over here. So first is need for transport. So what is the need for transport? Yes, the answer for this is that, see, each and every cell of the body requires food, okay? Requires food, oxygen, etc. Each and every cell of the body produces waste in form of excretory materials or in form of carbon dioxide, etc. So what is the need for circulatory system? That each and every cell of the body needs energy. Okay, so for that energy it needs food, and for oxidation of the food through respiration it needs oxygen. So transport of oxygen, transport of food material through various parts of the body, it is not necessary that the part that needs energy, it would get the food from there itself. No, it is possible that it would get food from different part of the body, and by the medium of blood it is transported to that body. For example, from Punjab, hum Punjab se kya karte hain, Punjab se alag alag cheeze export karte hain Maharashtra mein. For example, jaise wheat ho gaya, jawar ho gaya, kyunki wahan par farming bahut zyada hota hai. तो वहां से यहां पर ट्रांसपोर्ट, अभी यहां पर जरूरत है वीट और जवार का और वहां पर प्रोडक्शन है, तो वहां से यहां पर ट्रांसपोर्ट हो रहा है थ्रू द मीडियम. अब मीडियम क्या, इसमें ट्रेन हो सकता है, एयरवेज हो सकता है ना, वाटरवेज हो सकता है, रोड ट्रांसपोर्ट हो सकता है, एनीथिंग. सो सिमिलरली इन सम पार्ट ऑफ द बॉडी फूड इज प्रोड्यूस्ड एंड इन सम पार्ट इट इज यूज्ड. सो द मीडियम दैट थ्रू विच द फूड और द ऑक्सीजन इज ट्रांसपोर्टेड इज कॉल्ड एज blood in our body. So that is the need for transport. What is the need? To transport oxygen, to remove the waste material from the different parts of the body and to remove it out of the body, or to transport food material, etc. So this is the need for transport. Now we are going to see
वेरियस काइंड ऑफ फ्लूइड्स इन आर बॉडी. नाउ हमने तो देख लिया कि मीडियम रिक्वायर्ड है, लेकिन वो मीडियम क्या हो सकता है, तो देखते हैं हम लोग वेरियस काइंड ऑफ फ्लूइड्स इन आर बॉडी. ओके, सबसे पहला एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, ब्लड है ना. ब्लड इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्लूइड ऑफ आवर बॉडी. ओके, ब्लड इज रेड इन कलर बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ रेड ब्लड सेल्स इन इट. ओके, इट गेट्स द रेड कलर. एंड अनदर इज लिम्फ. लिम्फ इज अ कलरलेस फ्लूइड. ओके, कलरलेस फ्लूइड क्या होता है एग्जैक्टली, लिम्फ हम लोग देखेंगे. कलरलेस फ्लूइड, और इसमें मेजरली क्या होता है, डब्ल्यूबीसी. मेजरली इट कंटेंट्स डब्ल्यूबीसी. डब्ल्यूबीसी मीन्स व्हाइट ब्लड सेल्स. व्हाइट इज जनरली कॉल्ड कलरलेस. सो लिम्फ कंटेंट्स डब्ल्यूबीसी, दैट इज व्हाइट ब्लड सेल्स, देयरफॉर लिम्फ अपीयर्स कलरलेस. ओके, थर्ड यू कैन से इज प्लाज्मा. नाउ प्लाज्मा इज अ कंपोनेंट ऑफ ब्लड ओनली. ओके, और यू कैन से ब्लड और ब्लड कंटेन्स टू पार्ट, दैट इज प्लाज्मा एंड सेल्यूलर कंपोनेंट्स. सो रिमूविंग, ओके, आर ब्लड कंटेन्स टू पार्ट, प्लाज्मा एंड सेल्यूलर कंपोनेंट्स, मीन्स दैट कंटेन्स द सेल्स. सो प्लाज्मा इन इटसेल्फ इज ऑल्सो अ फ्लूइड. सो वी आर लर्निंग इट इन अ डिफरेंट वे और इन अ डिफरेंट पॉइंट फॉर्म. वही सेल्यूलर कंपोनेंट्स मीन्स आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, ऑल वुड कंपोनेंट. सो प्लाज्मा इज अ स्ट्रॉ कलर्ड और येलो कलर्ड फ्लूइड. सो प्लाज्मा इज ऑल्सो यूजफुल इन ट्रांसपोर्टिंग द फूड मटेरियल, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड. ओके, hormones. Okay, hormones are also transported through the medium of various fluids. So hormones are produced in different parts of the body, they act in different parts of the body, so they are also produced in different parts of our body. They are also transported through the fluids of our body. Okay, now we are going to talk about the most important component of our blood, that is of our body, that is of our body, that is the circulatory system, and it is blood. What is called as? It is called as blood. Now we are going to see about the functions of the blood. Okay, let's see functions of the blood. Okay, talking about the functions, two major functions are seen. First is transport and second is protection. Now see, transport of what? Blood acts as a medium, and medium will transport. What it will transport? Oxygen, food, carbon dioxide, ions, hormones, etc. Okay, so these are the substances that would be transported by the blood from one place to another in our body. Similarly, protection. Now, what is the protection? What is the function of protection? It will help in immunity purpose. Now, what is immunity? Immunity means the ability of the body to fight or resist against the infections that are caused in our body due to external invasions in our body. That is the ability of our body to resist or fight against the infections that are caused due to external invasions by our body. For example, now coronavirus pandemic is going on. Okay, no, now in general life also there are different kinds of bacteria, fungus, virus,
एक्सेट्रा इन नंबर ऑफ माइक्रोऑर्गेनिजम्स रोमिंग इन द एटमॉस्फेयर. नाउ इट इज पॉसिबल दैट वी माइट गेट एनी ऑफ द माइक्रोऑर्गेनिजम्स इन्फेक्शन, बट इट इज सीन दैट मोस्ट ऑफ द टाइम वी डोंट गेट सिक. नाउ व्हाट इज द रीजन फॉर दैट? The immunity of the body fight against the external agent or the external organism that is entering in our body. So what is the mechanism basically? How? कैसे हम लोग का body fight कर लेता है उसके खिलाफ? तो immunity तो ठीक है, हम लोग बोलते हैं immunity, लेकिन वो immunity काम कैसे करता है? तो immunity काम करने के लिए कुछ cells होते हैं, है ना? और उन cells का नाम है WBC. क्या नाम है? WBC. अब तुम लोग कभी देखोगे ना, जब तुम लोग बीमार पड़ते हो और डॉक्टर के पास जाते हो तो द डॉक्टर प्रेस्क्राइब्स यू टू गो फॉर अ ब्लड टेस्ट. ओके, तो ब्लड टेस्ट जब करवाते हैं तो उसमें अगर तुम लोग देखोगे तो तुम लोग के WBC का नंबर पता चलता है. तो जब WBC का नंबर इंक्रीज ऐसा दिखाई देता है वहां पर, किसमें? ब्लड रिपोर्ट में, नॉर्मल से ज्यादा. If the number of WBC increases from the normal to more, तो इसका मतलब ये लगाया जाता है कि आपके बॉडी में कुछ तो इन्फेक्शन हुआ है. Whenever an infection occurs to your body produces a large number of WBC to fight against that infection. So, it is predicted that the increase in the number of white blood cells in your body is the result of the infection caused in your body. Okay? अगर इन्फेक्शन ही कॉज नहीं होगा तो WBC का राइज होगा ही नहीं, या फिर राइज करने की जरूरत ही नहीं है. तो इस वजह से और ये तो एक एप्लीकेशन हो गया इसका, लेकिन बेसिकली WBC क्या करते हैं? अपनी बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं. इम्यूनिटी कैसे प्रोवाइड करेंगे? थोड़ी देर बाद हम लोग जब WBC में जाएंगे तो डिटेल में देखेंगे. लेकिन टू मेन इंपॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ द रेड ब्लड सेल्स और सॉरी ऑफ द ब्लड इज ट्रांसपोर्ट एंड प्रोटेक्शन. ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन, फूड, कार्बन डाइऑक्साइड, आयंस, हॉर्मोन्स एक्सेट्रा, एंड प्रोटेक्शन अगेंस्ट द एक्सटर्नल इन्फेक्शंस विद द हेल्प ऑफ इम्यूनिटी विच इज प्रोवाइडेड बाय WBC दैट इज प्रेजेंट इन द ब्लड. ओके, सो दैट वॉज अबाउट ब्लड इन शॉर्ट. Now we are going to see about the अभी ब्लड का बात तो कर लिया, उसका फंक्शन देख लिया, अभी कॉम्पोजिशन देखते हैं. ब्लड किससे बना हुआ है, मतलब ब्लड में क्या क्या प्रेजेंट होता है, है ना? अगर लाल कलर का तुम लोग फ्लूइड देखते हो ब्लड, तो उसके अंदर क्या क्या है वो भी जानना थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है. तो ब्लड को हम लोग ऐसा दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, प्लाज्मा एंड सेल्यूलर एलिमेंट्स. मतलब ब्लड इज अ फ्लूइड. ओके, तो उस फ्लूइड में दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है प्लाज्मा और एक होता है सेल्यूलर एलिमेंट्स. तो जो प्लाज्मा होता है वो कितना होता है? 55%. और सेल्यूलर एलिमेंट्स कितने होते हैं? 45%. तो अगर मान लो 100 ml ब्लड है, 100 ml ब्लड है, तो उसमें से 55 ml प्लाज्मा होगा और 45 ml कितना क्या होगा? सेल्यूलर एलिमेंट्स. ओके, तो ये तो था एग्जांपल. तो प्लाज्मा का बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? इट इज येलो कलर्ड. ओके, या फिर स्ट्रॉ कलर्ड भी बोलते हैं उसको, स्ट्रॉ कलर्ड फ्लूइड. इट कंटेन्स 92% वॉटर. मतलब जितना भी प्लाज्मा होगा, मान लो इतना प्लाज्मा है मेरे पास, उसका प्लाज्मा का, इतने प्लाज्मा का 92% इज वॉटर. एंड जो बचा हुआ 8% है वो क्या है? वो क्या है? प्रोटीन्स, आयंस एक्सेट्रा. ओके, जो बचा हुआ 8% क्या है? प्रोटीन्स, आयंस एंड एक्सेट्रा. ठीक है, तो प्रोटीन्स, आयंस, अलग अलग मिनरल्स होगा,
है ना, अलग अलग फॉस्फेट्स होगा, तो वो सब होता है। प्लाज्मा इज बेसिकली 92% वाटर एंड 8% प्रोटीन्स, आयन्स, मिनरल्स एक्सेट्रा। ठीक है, कंफ्यूज मत हो जाना। टोटल ब्लड में से 55% इज प्लाज्मा, और अकेले प्लाज्मा की अगर बात करें, सिर्फ अकेले प्लाज्मा की, तो उसके अंदर 92% पानी होता है, सिर्फ अकेले प्लाज्मा की बात करना। एंड सेल्यूलर कंपोनेंट्स पे चले जाते हैं अभी, सेल्यूलर एलिमेंट्स की तरफ। तो सेल्यूलर एलिमेंट्स में क्या क्या दिखाई देगा हम लोग को, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। ठीक है, आरबीसी मीन्स रेड ब्लड कॉर्पसल्स या फिर रेड ब्लड सेल्स, है ना, रेड ब्लड कॉर्पसल्स। ठीक है, डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स, प्लेटलेट्स तो हम जानते ही है सब लोग। तो ये था बेसिकली कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड। ओके, यहां तक क्लियर है, तो आगे हम लोग बढ़ सकते हैं। तो यहां पर कुछ चीजें रह गई, जैसे आरबीसी का दूसरा नाम है एरिथ्रोसाइट्स। क्या नाम है? एरिथ्रोसाइट्स। डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या है? ल्यूकोसाइट्स। एंड प्लेटलेट्स का दूसरा नाम क्या है? क्या नाम है दूसरा? यस, थ्रोम्बोसाइट्स। तो ये हो गया एक और छोटा सा चीज जो हम जान सकते हैं। ठीक है, चलो तो अब एक इंपॉर्टेंट चीज पे आते हैं जिसका नाम है हीमोग्लोबिन। अभी तुम लोगों ने सुना होगा ये काफी, यू माइट हैव हर्ड दैट व्हाट इज हीमोग्लोबिन। डॉक्टर्स और सम पीपल से दैट यस यू विल, यू शुड ईट दिस फ्रूट, यू शुड ईट दिस वेजिटेबल, योर हीमोग्लोबिन विल इंक्रीज, और यू शुड टेक दिस मेडिसिन सो दैट योर हीमोग्लोबिन विल इंक्रीज, हीमोग्लोबिन शुड इंक्रीज और लाइक दैट। सो हीमोग्लोबिन बेसिकली क्या होता है, उसमें दो कंपोनेंट्स होते हैं। ओके, इट हैज टू कंपोनेंट्स, हीम एंड ग्लोबिन। ओके, हीम इज मेड अप ऑफ आयन, आयन कंपोनेंट, पूरा लिख देते हैं, आयन से बना हुआ। एंड ग्लोबिन इज बेसिकली प्रोटीन। ओके, तो हीम एंड ग्लोबिन इज प्रोटीन। सो द रेड कलर ऑफ द आरबीसी इज प्रोवाइडेड बिकॉज ऑफ द हीम कंपोनेंट ऑफ द हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन होता कैसे है बेसिकली, आरबीसी होता है ऐसा, आरबीसी का शेप होता है, है ना, इसको हम लोग बोलते हैं बायकॉनकेव। तो आरबीसी इज बायकॉनकेव, सो ऑन आरबीसी हीमोग्लोबिन इज प्रेजेंट, हीमोग्लोबिन। ऑन आरबीसी हीमोग्लोबिन इज प्रेजेंट। ओके, सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ हीमोग्लोबिन, फंक्शन क्या है? ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड। ओके, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट करना बॉडी में थ्रू द ब्लड। ठीक है, वी इनहेल एयर, व्हेन वी इनहेल एयर ऑक्सीजन इज ट्रांसमिटेड थ्रू द नोज थ्रू टू द ट्रेकिया एंड देन टू द लंग्स। सो फ्रॉम द लंग्स टू वेरियस पार्ट्स ऑफ द बॉडी ऑक्सीजन इज ट्रांसपोर्टेड विद द हेल्प ऑफ ब्लड। सो व्हाट इज द कंपोनेंट इन द ब्लड दैट टेक्स ऑक्सीजन? सो इट इज आरबीसी, एंड टू बी स्पेसिफिक the hemoglobin present on the RBC. So oxygen and carbon dioxide binds to the hemoglobin. Okay, ये है hemoglobin, तो इस पे ऐसा oxygen चिपक के रहता है, या फिर carbon dioxide हुआ तो चिपक के रहता है, और वो ऐसे blood से फिर transport होते रहता है।
आगे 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 ठीक है। तो यहां पर एक चीज जानना इंपॉर्टेंट है, व्हेन हीमोग्लोबिन इज अटैच्ड टू ऑक्सीजन ओके अ कंपाउंड इज फॉर्म्ड व्हिच इज कॉल्ड एज HbO2 एंड द नेम ऑफ दिस कंपाउंड इज ऑक्सी हीमोग्लोबिन। What is its name? Oxyhemoglobin. And when hemoglobin is combined with carbon dioxide, a compound called HbCO2 is formed and it is called as, yes, it is very important, carbamino. Okay. I will write like this. Carbamino. ओके चलिए ठीक है ऊपर ही लिख देते हैं इसको हम लोग। HbO2 HbCO2 व्हाट इज दिस कॉल्ड oxyhemoglobin and over here HbCO2 is formed and it is called as carb for carbon dioxide amino hemoglobin carb amino hemoglobin okay। एंड वन मोर कंपाउंड इज फॉर्म्ड समटाइम्स ओके इसका नाम क्या है यस केमिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन ऑक्सीजन दो है इसलिए डाइऑक्साइड यहां पर सिंगल ऑक्सीजन है तो मोनोऑक्साइड तो कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ कंबाइन करता है और बनाता है वेरी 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 इंपॉर्टेंट कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन नाउ व्हाट मिस्टेक्स डू स्टूडेंट्स कमिट ईच एंड एवरी टाइम आई सी देम ईच एंड एवरी टाइम आई गारंटी हीमोग्लोबिन एंड ऑक्सीजन ऑक्सी हीमोग्लोबिन हीमोग्लोबिन एंड कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन नो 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 कार्बन हीमोग्लोबिन एंड कार्बन डाइऑक्साइड गिव्स कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन एंड हीमोग्लोबिन एंड कार्बन मोनोऑक्साइड गिव्स कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन विच इज फॉर्म्ड वेरी रेयरली बट व्हेन दिस अकर्स व्हेन आर हीमोग्लोबिन कंबाइन्स विद कार्बन मोनोऑक्साइड आर ब्लड कैन बिकम वेरी टॉक्सिक एंड अ पर्सन कैन डाय बिकॉज ऑफ दैट बिकॉज कार्बन मोनोऑक्साइड इज वेरी टॉक्सिक सब्सटेंस So, just remember these things, okay? And, yes. So, what I was telling that, oxygen क्या होता है? हम जब oxygen inhale करते हैं, तो oxygen inhale करके पहुंच जाता है lungs के अंदर, okay? Oxygen reaches to lungs. From lungs, oxygen has to be transported through various parts of the body. So, oxygen is transported from lungs through the blood with the help of hemoglobin in form of oxyhemoglobin to various parts of the body. And during expiration, now what is expiration? It is the removal of carbon dioxide from the nostrils. Hai na? Naak se carbon dioxide ko bahar nikalna, matlab expiration. So what happens? From various parts of the body, carbon dioxide comes through the blood to the lungs. Okay? So, bringing the carbon dioxide to the lungs has been because of hemoglobin combining with carbon dioxide to form carbamino hemoglobin. So, the carbon dioxide comes to the lungs and from there it moves upwards and it is released out. Okay. So, this is the mechanism or this is the importance of hemoglobin. Okay, that you need to remember.
Now, we'll learn a few things about RBC. Okay. Now, what is the lifespan of RBC? 120 days. Formation of RBC is called as erythropoiesis. Okay, erythropoiesis. Its shape is biconcave. And it lacks nucleus. Has hemoglobin on its surface. So erythropoiesis means formation of red blood cells. So formation of red blood cells कहां पर होता है? In bone marrow. Means bone marrow के अंदर ये ऐसा एक bone होता है. Okay, तो bone का जो ये ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, यहां पर हम लोग इसको क्या बोलते हैं? बोन मैरो. द रेड कलर्ड पोर्शन वही इज कॉल्ड एज बोन मैरो. सो इन दिस बोन मैरो रेड ब्लड सेल्स आर प्रोड्यूस्ड थ्रू आउट द लाइफ. ओके, सो द वेन एवर रेड ब्लड सेल्स आर डाइड और दे आर डिस्ट्रॉयड इन आर बॉडी, न्यू रेड ब्लड सेल्स आर रिलीज फ्रॉम दिस इन टू द सर्क्यूलेशन. So, a lifespan of a general red blood cell is 120 days, that is 4 months. A normal एक red blood cell 4 महीने तक जिंदा रह सकता है, उसमें काम करने की capability होती है. उसके पहले भी वो destroy हो सकता है, लेकिन in general बाकी. तो, this. So, and shape of the RBC is biconcave. Okay, so biconcave होने के वजह से ऐसा curved structure होता है इसका. या फिर इसमें न्यूक्लियस नहीं होता, तो न्यूक्लियस एंड अदर सेल ऑर्गेनेल्स, न्यूक्लियस एंड अदर सेल ऑर्गेनेल्स नहीं होने की वजह से इसका शेप कुछ ऐसा हो जाता है. नाउ व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ बायकॉनकेव? बिकॉज ऑफ द बायकॉनकेविटी और बायकॉनकेव स्पेस, सरफेस एरिया इज इंक्रीज्ड. रिमेंबर दिस, सरफेस एरिया इज इंक्रीज्ड. ओके, सरफेस एरिया काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है. या फिर ऐसा पूरा लिख देते हैं, बिकॉज ऑफ द बायकॉनकेव शेप द सरफेस एरिया इज इंक्रीज. एंड इफ द सरफेस एरिया इंक्रीज देन क्या होगा? मोर ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेड, और वी कैन से more transportation can takes place. जितना ज्यादा surface area होगा उतना ज्यादा transportation कर पाएगा. Okay, so that was about the RBC. Now we are going to see a little about WBC. Now WBC are called as red white blood cells. Okay, formation of WBC is called as leukopoiesis. Now WBC are of two types. One is granulocyte and other is agranulocyte. इन ग्रेन्यूलोसाइट मतलब ऐसे सेल्स जिसमें ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होंगे, ऐसे ग्रेन्यूल्स वाले, एंड इसमें ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट नहीं होंगे. सिंपल. तो
तो ग्रेन्युलोसाइट्स में हम लोग दो देखते हैं या फिर तीन देखते हैं, तीन देखते हैं, दो नहीं। फर्स्ट इज न्यूट्रोफिल, सेकेंड इज इओसिनोफिल एंड थर्ड इज बेसोफिल। ठीक है, जैसे जैसे मैं पूरे चैप्टर का ये नोट्स बनाते जा रहा हूं, आप लोग भी बनाते जाओ नोट्स, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, एंड यू नीड टू मेक नोट्स ऑफ दिस सो दैट यू कैन रिवाइज इट इजीली लेटर। एंड लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट। So, this is the general types of WBC. Now, I would write the function of each and every one, okay? First one, neutrophil. Neutrophils ka function kya hota hai? फैगोसाइटोसिस। याद कीजिए हम लोग ने चैप्टर के बिगिनिंग में ब्लड के फंक्शंस देखे थे, तो ब्लड हैड टू फंक्शंस, ट्रांसपोर्ट एंड प्रोटेक्शन। इन प्रोटेक्शन आई हैड रिटन, यहाँ पे लिखा था इन प्रोटेक्शन आई हैड रिटन अबाउट इम्यूनिटी एंड देन आई हैड रोट अबाउट WBC, हाउ दे प्रोटेक्ट आर बॉडी फ्रॉम एक्सटर्नल इन्वेडिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म। सो नाउ वी आर सीइंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ RBCs, सो इन दैट वन इज न्यूट्रोफिल। So what is the function of neutrophil? That is phagocytosis. Now what is phagocytosis? When an external microorganism comes, the neutrophil, which are somewhat like this in shape, or you can, I will draw it more elaboratedly. तो कुछ इस तरह से होते हैं, है ना। और अगर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ गया, दिस इज माइक्रो ऑर्गेनिज्म, तो ये क्या करता है, ये इसके पास जाता है ऐसे और इसको ऐसे सराउंड कर लेता है, ऐसा चारों बाजू से सराउंड करने लग जाता है और अंदर ले लेता है और फिर इसको डिस्ट्रॉय कर देता है। इसको हम लोग बोलते हैं फैगोसाइटोसिस, मीन्स न्यूट्रोफिल्स सराउंड द माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड देन डिस्ट्रॉय इट। ओके, दैट इज द फंक्शन ऑफ न्यूट्रोफिल। आई वुड राइट द फंक्शन ऑफ ईच एंड एवरी वन इन वन वन लाइन। ओके, इओसिनोफिल, इओसिनोफिल्स आर द नंबर ऑफ इओसिनोफिल्स आर इंक्रीज्ड इन एलर्जिक रिएक्शंस। ओके, इन एलर्जिक रिएक्शन, जैसे फॉर एग्जाम्पल यू आर सफरिंग फ्रॉम सम एलर्जी लाइक पोलन ग्रेन्स हैव और डस्ट एलर्जी। ओके, पोलन ग्रेन एलर्जी, डस्ट एलर्जी और सम इन्फेक्शन हैज अकर्ड बिकॉज ऑफ दैट एलर्जी हैज अकर्ड, सो द WBC दैट वुड कम टू द रेस्क्यू ऑफ आर बॉडी, ओके, दैट वुड कम टू फाइट अगेंस्ट दैट एलर्जी इज कॉल्ड एज इओसिनोफिल। थर्ड, बेसोफिल रिलीज हैज एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टीज। ओके, बेसोफिल हैज एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टी, ओके, दैट वे आर ऑल्सो यूज इन अ लिटिल बिट एलर्जिक रिएक्शन ऑल्सो। ओके, फोर्थ वन, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, बेसोफिल, लिम्फोसाइट। नाउ लिम्फोसाइट आर वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट, ओके, व्हेन यू विल गेट इनटू हायर स्टडीज यू विल लर्न मोर अबाउट द लिम्फोसाइट, बट दे हेल्प इन फॉर्मेशन ऑफ एंटीबॉडीज। नाउ व्हेन एवर यू आर गिवन फ्यू मेडिसिन, ओके, सो वॉट डू दैट मेडिसिन डू, मेडिसिन enter into your body and tell your body to produce the antibodies. So who helps in production of antibodies?
lymphocytes, okay, and that antibodies acts against the infections, okay. So antibodies act against the infections, and the antibodies are produced by lymphocyte. And the last one over here is monocyte. What do monocytes do? The same function as neutrophil, they do phagocytosis. Okay, what do they do? Phagocytosis. So these are the 5 WBC and their functions. You need to remember this by heart, okay? And the diagrams of this are given in your textbook. You should look over there for that, okay? Now, platelets. Platelets are responsible for clotting of blood. Yes? For blood clotting. What is the another name for platelets? Thrombocytes. Yes? Another name is thrombocytes. So, how does platelets actually cause clotting? Now we are going to see. If an injury to tissues occurs, okay, injury to tissue, now what will your tissue release? Your tissue will release certain substance. Your injured tissue will release certain substance called thrombokinase or thromboplastin. Now what will that thromboplastin or thrombokinase do in your body or in our body? Already a substance called prothrombin is present. What is present? Prothrombin. So what will that thrombokinase do? Thrombokinase will act on prothrombin and convert it into active form, that is thrombin. Okay, this is active form and this is inactive form. Now, in our body, already one more substance is present. It is called as fibrinogen. What is that? Fibrinogen. But this fibrinogen is also inactive. Okay. Okay. Here, I just forgot to write one thing. Thrombokinase will act on prothrombin to convert it into thrombin. And in this process, calcium ions are also required. Okay, calcium ions are also required. Here, in our body, fibrinogen is also present. So this active thrombin will act on fibrinogen to convert it into fibrin. Okay, ये वाला flowchart आपको कोई देगा नहीं, ठीक है? आपको note down करना है यहाँ से. बहुत ही important flowchart मैं यहाँ पर बना रहा हूँ. इंजर्ड टिश्यू, अगर टिश्यू को इंजरी होगा तो वो इंजर्ड टिश्यू क्या रिलीज करेगा? थ्रोम्बोकाइनेज. वो थ्रोम्बोकाइनेज आपके ब्लड के अंदर जो प्रोथ्रोम्बिन होता है उस पर एक्ट करेगा. कैल्शियम आयन के प्रेजेंस पे क्या बनाएगा? थ्रोम्बिन, विच इज एक्टिव फॉर्म. नाउ इन योर ब्लड अनदर सब्सटेंस कॉल्ड फिब्रिनोजन इज प्रेजेंट एंड विच इज इनएक्टिव. सो इट विल बी एक्टिवेटेड बाय थ्रोम्बिन टू कन्वर्ट इट इनटू फिब्रिन. एंड फिब्रिन क्या करेगा? बाद में ब्लड क्लॉट करवा देगा. सो ठीक है, तो यहां पर आपका ब्लड क्लॉट हो गया. तो ये दिस इज द फ्लो चार्ट फॉर प्लेटलेट्स. हाउ डज मैकेनिज्म, हाउ इज द मैकेनिज्म ऑफ प्लेटलेट फॉर्मेशन? सो दिस इज द मैकेनिज्म. नाउ वी हैव डन विद दिस. ओके, प्लेटलेट्स हमने देख लिया है. यहां पर एक और डिसीज होता है जिसमें ब्लड क्लॉट ठीक से नहीं होता, तो उसको हम लोग देख लेते हैं यहां पर एक बार. इट इज कॉल्ड एज हीमोफीलिया. हीमोफीलिया इज ब्लीडिंग डिसऑर्डर. है ना, ब्लीडिंग, और यू कैन से ब्लीडिंग जेनेटिक डिसऑर्डर.
मीन्स इन आर बॉडी द जीन इज नॉट प्रेजेंट फॉर द प्लेटलेट. सो उसमें कुछ कुछ जीन्स या फिर कुछ कुछ प्रोटीन्स प्रेजेंट नहीं होता जिसके वजह से ब्लड क्लॉट नहीं हो पाता, तो हीमोफीलिया. तो इसको हम लोग बोलते हैं ब्लीडिंग जेनेटिक डिसऑर्डर. इट इज ऑटोसोमल रिसेसिव. ऑटोसोमल रिसेसिव मतलब इसका जो जीन है ब्लड क्लॉटिंग का, ओके, वो ऑटोसोम पे होता है, सेक्स क्रोमोसोम पे नहीं. ठीक है, तो ऑटोसोम पे होता है. फॉर नहीं, आई थिंक इट इज एक्स लिंक्ड रिसेसिव. जस्ट अ मिनट. हाँ, इट इज एक्स लिंक्ड रिसेसिव. सॉरी, means the gene for this is present on the X chromosome. We had seen that in the genetics on a chapter. You can see for that video in our playlist. Okay, it is X-linked recessive disorder. So, इसमें क्या होता है? Blood clotting factors are absent. So, स्मॉल क्या होता है, उससे स्मॉल इंजरी लीड्स टू ट्रेमेंडस ब्लड लॉस. ओके, सो दिस वाज ऑल अबाउट स्टार्टिंग फ्रॉम द सर्कुलेटरी सिस्टम टू हीमोफीलिया. व्हाट डिड वी स्टडी? नीड फॉर ट्रांसपोर्ट, ओके, फंक्शंस ऑफ ब्लड, कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड, प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी, the types of WBC, the functions of each one of them, platelets, how is the platelet formed, and now the disorder due to absence of platelets or absence of clotting factors, that is hemophilia. So the next part of the chapter, that is the heart, actually we are going to see. Okay, so study this chapter, prepare notes. This is one of the most important chapter of your syllabus. So please, please study, make notes. Until next time, revise this chapter and be ready for the next part of this chapter. Thank you.